जुल्म करने में तो दुबई भी इजराइल का बाप निकला, और वो तो दुश्मन था, ये तो मुसलमान होकर भी गद्दार निकला। और चंद सोने के सिक्कों के लिए तुमने अपने ईमान को बेच दिया। हाय गद्दारों, तुमने क्या फसाद कर दिया। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जिस तरह हमने फिलिस्तीन और गाजा के मजलूमों को अपनी दुआओं में याद रखा, आज सूडान के गरीब मजलूम मुसलमानों को भी हमारी दुआओं की जरूरत है। मैं आपसे तहे दिल से दरख्वास्त